आवर चैनल। सो भाई आज जो अनबॉक्सिंग होने वाली है वो है जेब्रॉनिक्स की तरफ से बहुत ही बढ़िया वाले प्रोडक्ट की। एंड USB कीबोर्ड है यहाँ पे। ये इसका मॉडल नंबर आप देख रहे हैं यहाँ पे ZK25। तो बहुत ही अच्छा एंड रिस्पॉन्सिव कीबोर्ड में से एक है। एंड अगर आप USB कीबोर्ड लेने की प्लान कर रहे हैं तो आप ज़रूर इस कीबोर्ड को जो है कंसिडरेशन में लें। यहाँ पे आप देख लीजिए कुछ फीचर्स हैं इसके लिस्टेड। कॉपर केबल आ जाएगी आपको, रुपीस का साइन है, UV कोटेड कीज है, 105 कीज है, प्लग एंड प्ले है, USB वाला है एंड इसकी USB क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो ओवरऑल जेब्रॉनिक्स ने अपना जॉब बड़े अच्छे से किया है। एंड इसकी यहाँ पे मैं प्राइस की बात करूँ तो आप देख लीजिए यहाँ पे इसकी प्राइस जो है 400 रुपीज़ है, ऑल टैक्सी के सारे टैक्सेस मिलाकर। तो बड़ा ही रीजनेबल और अच्छा कीबोर्ड है। अगर आप एक अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड चाहते हैं वो भी USB में, तो डेफिनेटली आपको इसके साथ जाना चाहिए। तो चलिए अभी अनबॉक्सिंग के साथ चालू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए बॉक्स की ओपनिंग कुछ इस तरह से होती है। वाव, यहाँ पे आप देख लो जेब्रॉनिक्स की तरफ से कुछ बेसिक हमको नोटिंग्स और कंटेंट्स डूज डोंट्स भी मिले हैं कुछ। तो ये आप अगर आप परचेज करते हो तो आप देख लेना, इसको रखते हैं साइड एंड आते हैं अपने मेन प्रोडक्ट पे। तो मेन प्रोडक्ट ये रहा अपना कीबोर्ड एंड मैकेनिकल कीबोर्ड है। प्लस वो जो आवाज़ अच्छी लगती है ना लोगों को, वो इसमें परफेक्ट है। तो अगर आप उस आवाज़ के मतलब बिल्कुल साउंड के लवर हो तो देन इट इज़ फॉर यू ओनली। एंड बहुत ज़बरदस्त कीबोर्ड है, मतलब मैंने चलाया, मज़ा आता है बिल्कुल चलाने में। एंड बेसिक गेमिंग के लिए बहुत अच्छा है, प्लस ऑफिस वर्क हो गया, बेसिक वर्क हो गया, सब में बहुत परफेक्ट कीबोर्ड है बीइंग अ वायर्ड एंड बेसिक कीबोर्ड। तो यहाँ पे आप कीज़ देख लो, बड़ी रिस्पॉन्सिव है इसमें। तो आप देख लो बड़ी रिस्पॉन्सिव कीज़ आती है। तो भाई इसकी अगर USB क्वालिटी भी देखेंगे तो बहुत बड़ी USB इसमें आती है एंड अच्छी खासी USB है। लैपटॉप पे भी अगर आप यूज़ कर रहे हो तो बहुत दूर के साथ यूज़ कर सकते हो, ये बड़ा एडवांटेज है USB का। एंड बहुत अच्छी क्वालिटी है पूरी सही। अब इसमें यहाँ पे ये जो नम पैड है ये भी परफेक्ट है, बिल्कुल बटन बिल्कुल परफेक्ट है और बढ़िया कंडीशन में। एंड जिसके लिए आज सभी को आपको आज वेट कराया था हमने, अब वो चीज़ मैं जो है डिस्क्लोज करने जा रहा हूँ। सो दैट इज, ये देखिए मतलब मैंने पर्सनली जो कीबोर्ड्स जितने भी यूज़ किए हैं मिड रेंज से लेकर लो रेंज तक, मतलब हाई रेंज सारे कीबोर्ड्स में मैंने कभी भी यूरो का साइन बहुत रेयरली देखा होगा। एंड आपको इस बजट में यूरो का साइन आना सही में बहुत अच्छा वर्क है जो जेब्रॉनिक्स द्वारा किया गया है यहाँ पे। तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है जेब्रॉनिक्स का। तो ओवरऑल प्रोडक्ट यही था। एंड आप रुपीज़ के साथ देख लो, यहाँ पे यूरो भी है। बैक की तरफ आते हैं, ये देख लीजिए आपको बैक पे ये जो थोड़ा सा एरोडायनेमिक दिया है ना, इसका तो आई एम फैन, बड़ा अच्छा लगने लग गया मेरे को। क्योंकि क्या था, मैंने कॉस्टली कीबोर्ड भी देखे हैं बहुत से, इससे भी उसमें भी इतना अच्छा डिज़ाइन नहीं किया गया था जितना अच्छा इसमें है। बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप देख लो, स्क्रूज वगैरह सब बिल्कुल परफेक्ट है। देन यहाँ पे आपको अगर थोड़ी सी टिल्ट कीबोर्ड चाहिए हो तो ये टिल्ट करने के लिए ये यहाँ पे 2 प्लग्स हैं, तो परफेक्ट है पूरा कीबोर्ड। एंड बहुत अच्छा ऑप्शन है, ये देख लो यहाँ पे ये खड़ा कर दिया मैंने उसको, टिल्ट टैप थोड़ा। तो ओवरऑल रिस्पॉन्स हाईली अच्छा है, मज़ा आ गया बिल्कुल। सो गाइज दैट्स इट फॉर दिस प्रोडक्ट जो कि अपने को जेब्रॉनिक्स की तरफ से मिलता है। अगर आप कोई प्रोडक्ट लेने में इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर एक बार ऑनलाइन चेकआउट कर लेना, प्लस ऑफलाइन भी मिल ही जाएगा। तो ओवरऑल मेरी तरफ से इस प्रोडक्ट को मैं 5 आउट ऑफ 5 स्टार ही देना चाहूँगा। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, जाओ, बहुत प्यारा प्रोडक्ट।